الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو Habiba
खिंच नेक अमल में मेरे ख्याल में
وہی ہے کہ آپ نے انسانیت کی کتنی خدمت کر سکتے ہیں. آپ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو مال و دولت دی ہے آپ اس میں سے کتنا دوسروں کو دے سکتے ہیں. اگر آپ کو اللہ نے زیادہ دیا ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس کا امین بنایا ہے کہ آپ کے پاس جو بھی مال ہے وہ آپ اس کے مستحقین تک پہنچائیں. تو میرے خیال میں پاکستان میں اس وقت حالات ایسے ہیں کہ ایک تو پانی کا جو مسئلہ ہے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ایشو ہے, اور اس کو ہمارے کپتان عمران خان صاحب نے اور سابق چیف جسٹس صاحب نے یہ بھیڑ اٹھایا تھا کہ فنڈ اکٹھا کریں, اور کل ہی میں دیکھ رہا تھا کہ اس کا تقریباً دس ارب روپیہ جو ہے وہ اس پہ آن لائن اکٹھا ہو چکا ہے. تو انہوں نے یعنی شروع کیا, قطرے قطرے سے دریا بھرتا جا رہا ہے, اور اس میں یہ سب آپ لوگوں نے پوری قوم نے پیسے دیے ہیں جو آہستہ آہستہ بڑھ رہے ہیں, اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ جو ہے آہستہ آہستہ یہ بڑھے گا اور گورنمنٹ بھی اس میں اپنا حصہ ڈالے گی, اور یہ پانی کی جو کمی ہے یہ پاکستان میں ضرور پوری ہوگی اور ڈیم ضرور بنے گا. اور میں اس وقت اپنے معزز مہمانان گرامی جناب نعیم الحق صاحب اور جناب اعظم خان سواتی صاحب کو کویت میں ویلکم کرتا ہوں, بلکہ ان کو دیکھ کے مجھے ایک شعر یاد آ رہا ہے, وہ آئے گھر میں ہمارے خدا کی قدرت, کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں. یہ نعیم الحق صاحب ماشاء اللہ یہ اتنی بڑی شخصیت ہیں کہ ان کو ملنے کے لیے ہم نے دیکھا ہے وہاں پہ جا کے کہ ان کی اجازت کے بغیر وہاں پہ جو منسٹرز ہیں وہ بھی اندر نہیں جا سکتے, وہ بھی عمران خان صاحب سے ملنے. تو آج یہ بھی یہاں پہ اتنی بڑی شخصیت, اور اعظم خان سواتی صاحب بھی اتنی بڑی شخصیت ہے ہمارے لیے, یہ بھی یہاں پہ آگے ہیں ہمارے سامنے. کس لیے آئے ہیں؟ مقصد نیک ہے کہ جو پاکستان میں پرابلم ہے, پانی کا مسئلہ ہے, فنڈ کا مسئلہ ہے, اس کے لیے ہم نے جو بھی اپنا حصہ ڈالا ہے. تو میں آپ لوگوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ کویت میں تشریف لائے, اور یہ جو کمیونٹی ہماری کویت کی آپ کو خوش آمدید کہتی ہے, اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو کمیونٹی ہے اس کا بہت عرصے سے آپ لوگوں کا انتظار کر رہے ہیں, اور یہ میری ذاتی رائے ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو گورنمنٹ ہے اس وقت اور ہمارے جو لوگ ہیں وہاں پہ, انہوں نے شاید ہماری کمیونٹی کو, مطلب یہ بات میں کہنا نہیں چاہتا لیکن میرے دل کی آواز ہے تو میں کہہ رہا ہوں کہ شاید کوئی بھی کمیونٹی کو آپ لوگوں نے وہاں پہ ڈاؤن ٹروڈن کمیونٹی سمجھا ہوا ہے. یہ 6 مہینے ہو گئے ہیں ہماری گورنمنٹ آئی ہے, تقریباً 5 مہینے ہو گئے, اور اس سے پہلے بھی جو گورنمنٹ تھی ہمارے جو امپورٹنٹ ایشوز ہیں, پی آئی اے کا مسئلہ ہے اور ویزوں کا مسئلہ ہے, اور دو تین مسائل ہیں وہ ابھی 10-12 سال سے ویزے بند ہیں. تو یہ کتنی بڑی مشکلات کا شکار ہے ہماری کمیونٹی, ہمارے جو فیملیز ہیں وہ یہاں پر نہیں آ رہے. تو ہم نے یہ بات آپ لوگوں تک پہنچائی ہے, اور آپ نے بڑی مہربانی سے آگے خان صاحب کو بھی پہنچائی ہے, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کا کوئی حل ہمارے سامنے آ, کیونکہ یہ بات کر دینا, پیغام آگے پہنچا دینا, وی نیڈ سم کنکریٹ سولوشن فار دس, اور اس میں ہمارے ملک کا بھی فائدہ ہے. یعنی ابھی میں بات کر رہا تھا نعیم الحق صاحب سے رستے میں کہ پاکستان کے اس وقت یہاں پہ 1 لاکھ پاکستانی ہیں, تو منیمم بھی اگر آپ لگا دیں 1 پاکستانی 100 دینار تو بھیجتا ہے اپنے پاکستان میں, اس سے زیادہ ہی بھیجتا ہے, لیکن منیمم آپ 100 دینار بھی رکھیں تو 32 ملین ڈالر جو ہے پاکستانی ایک مہینے کو بھیجتے ہیں, 32 ملین, 10 ملین دینار, تو سال کا جو ہے یہ یعنی 120 ملین دینار بنتا ہے. تو اٹس اے ہیوج اماؤنٹ, 1 لاکھ آدمی اگر اتنا فارن ایکسچینج بھیج سکتا ہے, تو اگر اس کو یہ زیادہ ہو جائے, ویزے زیادہ یعنی لوگ آ جائیں, جاب مل جائے ان کو, جبکہ ہمارے جو ہمسایہ ملک ہیں وہاں کی 6 لاکھ لوگ ہیں اور ان کا ویزا جو ہے کھڑے کھڑے مل جاتا ہے 1 ملین, ہم 1 لاکھ ہیں وہ 1 ملین ہے, 10 لاکھ. اب دیکھیں کہ اگر یہ لوگ زیادہ ہو جائیں گے تو کتنا فارن ایکسچینج ہمارے ملک کو ملے گا, ہمیں کوئی باہر سے پیسے لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جو پی آئی اے کا ہے, ویزوں کا معاملہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی گورنمنٹ اور پاکستان گورنمنٹ کا اختیار ہے, وہ آپس میں نیگوشیشن کر کے وہ اس کو سالو کریں گے, لیکن جو پی آئی اے کا ہے یہ بہت بڑی ڈیمانڈ ہے,
और यहाँ पे जो हमने प्रोग्राम बनाया था आप लोगों को यानी दावत दी थी अब आपको यहाँ आने के लिए बड़े कोशिश से हमने राजी किया और कम्युनिटी इतनी खुश है कि आप लोग यहाँ पर आए हैं। आप यकीन नहीं कर सकते कि इन लोगों को जैसे हवा का एक झोंका मिला है, कोई आया है उनका हाल पूछने के लिए, हाल दिल सुनाने के लिए और सुनने के लिए कोई आया है वहाँ से पाकिस्तान से। तो हम आपको बहुत वेलकम करते हैं और हम ये उम्मीद करते हैं कि आप ये मसाइल जो है खासतौर से पी ए का मसला जो है इसमें काफ़ी काम हो चुका है। अम्बेसडर साहब ने बहुत ज़्यादा इस पर वर्क किया है, चीज़ों पर भी किया है। अब जो है वी नीड टू सी सम सॉल्यूशन फॉर दिस ताकि ये मसला वंस फॉर ऑल तय हो जाए। और दूसरा मैं कम्युनिटी का भी बहुत मशहूर हूँ कि जब से भी चीफ जस्टिस साहब ने और प्राइम मिनिस्टर ने फंड कायम किया है उसमें लोगों ने पहले भी फंड दिया है, हमने भी दिया है और जितने लोग दोस्त यहाँ पर बैठे हुए हैं सबने दिया है, कभी बड़ी बड़ी अमाउंट दिए हैं। मैं सर आपके इंफॉर्मेशन के लिए यहाँ पे जो बिजनेसमैन बैठे हैं उबैदुर रहमान साहब हैं और दीगर नाम साहब थे और जो दूसरे हमारे दोस्त हैं मलक अखलाक साहब हैं, आमिर शबीर साहब हैं, आरिफ भट्ट साहब हैं, ये वो लोग हैं कि जो हमेशा कम्युनिटी की खिदमत करते हैं, हमेशा कम्युनिटी की फंडिंग करते हैं, सोशल वर्क के लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं। और ये मतलब मैंने देखा कि हमारी कम्युनिटी के अंदर एक ऐसा जज्बा है कि दे आर रेडी टू डू एनीथिंग फॉर द कम्युनिटी एनी टाइम। आप इनको एक मौका दें तो दे कैन डू एनीथिंग, कोई भी इनको टारगेट दें दे विल अचीव इट। तो ये पहले भी इन्होंने काफ़ी फंडिंग के लिए मतलब पैसा दिया है और आइंदा भी देंगे, आज भी हमने रिक्वेस्ट की है हम खुद देंगे और हमारे दोस्त मुझे उम्मीद है कि इसमें हमारा साथ देंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मोहतरम नईम साहब, रसावासी साहब, आप दोनों हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग हुए आए। हम तो कोशिश सोच रहे थे कि पीटीआई और खान साहब की जमात ने कोई को बता दिया कि कोई भी नहीं, इलेक्शन के बाद जब से खान साहब जीते हैं और आप सब लोगों की मदद से और हम सब की मदद से और पाकिस्तान के जो इतने भी नए ख्वाहिशात रखते हैं पाकिस्तान के लिए सिंसियरली किसी बगैर फायदे के, उन सब की दुआओं के साथ और उसके साथ आप लोगों को अल्लाह ने कामयाबी दी है तो कोई हमारा भी हाल पूछे कोई तल्लुक है, लेकिन कोई आया नहीं, कोई नॉट पॉसिबल। मुझे पता है कि खान साहब के पास तो बहुत बड़े बड़े इश्यूज हैं एंड ही हैड टू डू थिंग्स, उन्होंने खर्चा कम से कम करके जहाँ जहाँ क्रिटिकल जगह है वहाँ पर खान साहब जा रहे हैं जहाँ से हमको वी हैव नो चॉइस, वी नीड देयर सपोर्ट। लेकिन यह है कि छोटे भाइयों को हम लोग को भी याद रखें। खान साहब के साथ तो मैं पर्सनली तो उनको पहले नहीं जानता था, खासतौर इसके क्रिकेट की वजह से, लेकिन फिर खान साहब इधर आए थे, गौरव साहब उस वक्त एम्बेसडर थे 1994 वगैरह में, तो पहले खान साहब आए थे तो हमने उनका एक बहुत बड़ा फंक्शन किया था और उसमें हमने फंडरेजिंग की थी, फिर खान साहब से डिस्कशन हुई कि क्या करें तो फिर डिस्कस हुआ कि शायद वो दोबारा आएंगे तो एक मतलब अनवर मकसूद और हमारे जैसे अपने क्या नाम था दूसरा फतले भी और एक थे दिलदार भट्टी साहब, मेरा हमारे बहुत बड़ा फंक्शन किया था और वैसे कि ने पार्टिसिपेट करके हमको ऑर्गेनाइज करना, क्योंकि यहाँ पे पाकिस्तानी काम का ना फ्रॉड भी थोड़ा बहुत कर जाती है, इसलिए पैसा का मामले में बेस्ट सोर्स ये है कि पैसा जमा वैसे में ही होना चाहिए, कोई भी डोनेशन दे तो वैसे के थ्रू ही कलेक्ट होगी। तो हमने इस तरह से सिस्टम बनाया था कि मैसी सारे डोनेशन मैसी के थ्रू गई थी तो हम लोगों ने तकरीबन 90-95 हज़ार दिनार जमा किए थे हॉस्पिटल प्रोजेक्ट के लिए। और उस ज़माने में क्योंकि खान साहब इधर थे तो उनके साथ काफ़ी डिस्कस भी होता रहा, पाकिस्तान के भी वो हमदर्द थे और बातें होती थी दोस्तों को, उन्होंने जिक्र किया था कि इसको आगे ले जाने की ज़रूरत है, ही विल नॉट स्टॉप एट द हॉस्पिटल। श्री नईम साहब आपकी बहुत इसमें काम है, आप सब भाइयों का है, मैं किसी को कम ज़्यादा नहीं कर रहा, लेकिन ही इज़ वन ऑफ द फाउंडिंग फादर्स ऑफ तहरीके इंसाफ। सो आप लोगों का शुक्रिया आप लोग आए। अब जहाँ तक पानी का मसला है, मैं सिविल इंजीनियर हूँ और मैं इसको समझता हूँ
कि पाकिस्तान के साथ सबसे ज्यादा जो ज्यादती हुई है ना पास में, वो है कालाबाग डैम का नाम बनना। मतलब वो सबसे बेहतरीन डैम था जिसकी जगह दरियाशिर के ऊपर मैंने वो जगह देखी हुई भी है जहाँ पे डैम में बनना था, और सबसे इकोनॉमिकल और मोस्ट इफेक्टिव जो डैम है वो आज भी कालाबाग डैम है और सबसे ज्यादा एडवांस स्टेज पर है, लेकिन वो सियासत के नजर हो गया और ये हो जाएगा तो नहीं, तो वो मैं पार्टियों का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन सियासी पार्टियों ने अपनी सियासत चमकाने के लिए उसको नहीं बनाया। अब जो भी डैम है हमारे साबिक चीफ जस्टिस ने उसका जिक्र किया और खान साहब ने उसको सपोर्ट किया, तो मैं ये समझता हूँ कि पानी का मसला जो है ना वो पाकिस्तान के सर्वाइवल का मसला है, इसलिए सबको उसको सपोर्ट करना चाहिए। और जब तक खान साहब वहाँ पर हैं हुकूमत में, इंशाल्लाह रहेंगे लंबे अरसे तक, मैं आपको अश्योर करता हूँ जितना जिस तरह से मैंने उनको देखा है शौकत खानम के सिलसिले में, कि आपका पैसा एक एक पैसा महफूज रहेगा, वो कोई हेरा फेर नहीं होगी वहाँ पे, कोई जाली बैंक अकाउंट नहीं होंगे, बेनामी बैंक अकाउंट नहीं होंगे, पैसा इधर से उधर नहीं जाएगा, जो पैसा है वो उधर ही लगेगा जहाँ पे खान साहब कह रहे हैं और पी टी आई के हुकूमत कह रही है। तो मैं आपसे पूरी दरख्वास्त करता हूँ, इल्तमास करता हूँ, आपसे इल्तजा करता हूँ कि आप एक बात एक दिन की नहीं है, ये नहीं कि मैं आज नहीं दे सकता तो कल भी नहीं दे सकता, आप जितना आज दे सकते हैं दें, जितना कल दे सकें, क्योंकि ये तो थोड़ा लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है और इसके लिए उनको सोचना चाहिए कि किसी न किसी कैसे ये बीतों लोगों की याददाश्त कम होती है, नए लोग आ जाते हैं, कि ये लोगों को रिमाइंडर करता जाना चाहिए कि भाई इसके लिए आप लोग पैसे दें। जाहिर है खर्चा भी एक दिन में नहीं होगा, 6-7-8-9 साल का प्रोजेक्ट है, तो शुड हैव सस्टेन डोनेशन का पेयर्स। तो मैं सबसे बहुत रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसमें शामिल हों, और मैं नईम साहब और आपका सवाल था बहुत बहुत मशहूर हूँ कि आप लोग आए और आप लोग हमसे थोड़ा सा तलाब करें, हमें बताएं खान साहब के बारे में, हमारे काम का रस्ते उनके बातें सुनने के लिए। ओके, सबसे पहले आज़म सवाती साहब का मैं बहुत मशहूर भी हूँ और आपको वेलकम भी करता हूँ यहाँ पे, और बिहाफ ऑफ पाकिस्तान एम्बेसी एंड पाकिस्तान कमिश्नरी कि आप तशरीफ लाए। इस तरह चीफ साहब ने कहा, बैंस साहब ने भी कहा कि यहाँ पे कम्युनिटी एक्सपेक्ट कर रही थी कि कोई गवर्नमेंट बनने के बाद गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव यहाँ पे कोई विजिट हो। आई एम श्योर के विजिट्स जो है वो उसकी प्लानिंग होती है, और पहले जूनियर लेवल पे अगर विजिट हो जाए तो देन द प्राइम मिनिस्टर विजिट उसका वो मेजर हो जाता है और उसके लिए बात की जाती है। बहुत शुक्रिया सर, आप इस विजिट के दौरान आपको मौका मिलेगा, जिस तरह के हम लंच पे भी थे इकट्ठे, तो आपको थोड़ा सा इस जो ब्रीफिंग इधर कम्युनिटी मेंबर्स की तरफ से दी गई कि हमारे जो यहाँ के कम्युनिटी मिसाइल्स हैं उस पर काफ़ी हद तक आपको अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि यहाँ के की इशूज़ क्या है। पी साहब ने भी उस चीज़ का मेंशन किया, और इंशाल्लाह कल जब आप एम्बेसी में तशरीफ लाएंगे तो हम आपको उसको फर्दर डिटेल्स भी बता देंगे कि अब तक इस पर क्या हो चुका है और क्या आगे रिकमेंडेड है कोर्स ऑफ एक्शन, ताकि ये मसला रिजॉल्व हो। पी आई ए का जो है हम श्योर कि आप उस पर पूरी तरह फुली अवेयर हैं और आप इस पर काम भी कर रहे हैं, सेनेटर साहब ने भी जिक्र किया कि ये भी पी आई ए से कॉन्टेक्ट है, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि जो एक्सपेक्टेशन है यहाँ पे सर 5 फ्लाइट्स थी यहाँ पी आई ए, 2 शहीन एयरलाइन की फ़्लाइट्स नहीं थी, तो कम से कम अगर 7 फ्लाइट्स नहीं हैं तो 3 से 4 फ्लाइट्स अगर रिज्यूम हो जाए तो आई एम श्योर कि वो कम्युनिटी का हमारा जो इशू है वो काफ़ी हद तक एड्रेस हो जाएगा। सर यहाँ पे थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर दूँ कि डैम के सिलसिले में जब हुकूमत पाकिस्तान, उससे पहले चीफ जस्टिस साहब ने डिसीजन लिया और उसके बाद हुकूमत पाकिस्तान ने भी इसको इंडोर्स किया और मिसीज़ को इंस्ट्रक्शन आई कि आप इसके लिए एक सेपरेट फंड यहाँ पे किसी में अकाउंट खोलें अगर लोकल लॉस को इजाजत देते हैं, तो यहाँ पे हमने नेशनल बैंक ऑफ कुवैत में सेपरेट अकाउंट खोल दिया, उसको फिर हमने सर्कुलेट किया थ्रू सोशल मीडिया
और इसी तरह तमाम कम्युनिटी मेंबर्स को इन्फॉर्म कर दिया कि ये अकाउंट है, इसमें हमारी प्रेफरेंस ये है कि डायरेक्ट डेबिट के जरिए अगर आप उसमें ऑनलाइन ट्रांसफर कर दें तो ये प्रेफर्ड कोर्स ऑफ एक्शन है। सेकंड ऑप्शन ये है कि अगर इस तरह पॉसिबल नहीं है तो चेक्स के जरिए डायरेक्टली अकाउंट्स में पैसे जमा करा दें ताकि मिनिमम इंट्रैक्शन अगर होगा ह्यूमन तो वो आई थिंक कॉन्फिडेंस के लिए भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। एट द सेम टाइम एम्बेसी में भी कोई अगर कैश डोनेशन देना चाहता है तो उसको भी प्रॉपर रसीद के साथ हम ये रसीद देंगे और उसके पैसे जो है ना भी इंश्योर के वो बैंक में जमा हो जाएंगे। तो इस पे चल रहा हमने यहाँ फंक्शन भी इसी तरह फंड रेजिंग का किया, उसमें काफ़ी प्लेजेस बड़ी बड़ी थी। जो बड़ी प्लेजेस थी वो तो पाकिस्तान में जाके मीर साहब ने, मलिक साहब ने और आई एम श्योर के एक और भी बड़े डोनर से इन्होंने वहाँ पे जाके चेक्स दिए। वो अमाउंट आई एम श्योर के आप तो अवेयर हैं कितनी आई थिंक ह्यूज ह्यूज अमाउंट थी। यहाँ पे हमने हमारे अकाउंट में जो अमाउंट आई अराउंड $30,000 प्लस अमाउंट हमारे पास रिसीव हुई, जो स्टेट बैंक का जो अमाउंट है उसमें जो एज पर गवर्नमेंट इंस्ट्रक्शन हमने उसको रिमिट कर दिया और अकाउंट को फिर हमने रिसर्कुलेट किया। अभी भी उसमें जिस जिस तरह डोनेशन आ चुकी हैं एज हम एक इंटरवल के साथ एज पर इंस्ट्रक्शन वो हम अमाउंट उसी अकाउंट में डेडिकेटेड अकाउंट में यहाँ से चली जाती है। कम्युनिटी के लिए सर मैं ये सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि ये अकाउंट जो है ये पहले की तरह गवर्नमेंट की ट्रेजरी में पैसा नहीं जा रहा, क्योंकि कुछ लोगों का ये ख्याल होता था कि ये पैसा जो आएगा गवर्नमेंट अपने बाकी एक्सपेंडिचर्स को कवर करने के लिए इस फंड को यूज़ करेंगे। लेकिन ये जो फंड है डैम का ये एक्सक्लूसिव फंड है और ये पैसे उस ना किसी बजट से रिलेटेड है, ये उस अकाउंट में जा रहा है। तो आई थिंक दैट इज़ ऑल्सो पॉजिटिव साइन के कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के लिए कि ये जो पैसा है ये सिर्फ और सिर्फ इसी प्रोसेस के लिए वहाँ पे कलेक्ट हो रहा है। तो कम्युनिटी सर यहाँ पे इज वेरी वाइब्रेंट और माशाल्लाह से जब भी हमने अपील की है यहाँ पे किसी भी नेशनल कॉज के लिए तो मैं आई एम वेरी हैप्पी टू इन्फॉर्म यू कि मार्ग में कम्युनिटी की तरफ से फुल सपोर्ट मिली है। जब भी हमने बुलाया तशरीफ ले आए और लेके उसको पूरी तरह हमने कंट्रीब्यूट किया, तो इससे ग्रेट थिंग। नेशनल कॉज के अलावा भी यहाँ पे जिस तरह पीर साहब ने जिक्र किया चंद हमारे नुमाया हजरात जो यहाँ पे कम्युनिटी की खिदमत के लिए काफ़ी बढ़ चढ़ कर उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। किसी का हेल्थ इशू होता है उसमें एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा होता है तो उसमें भी ये कंट्रीब्यूट करते हैं। कुछ ऐसे पेरेंट्स हैं जो अपने बच्चों को स्कूल से उठा लेते हैं कि हम फीस जमा नहीं करा सकते, तो अल्हम्दुलिल्लाह कम्युनिटी ही उनको सपोर्ट करके दोबारा स्कूल में दाखिल करवा देती है। तो मैं समझता हूँ ये भी एक बड़ी कंट्रीब्यूशन है कम्युनिटी की तरफ से। हेल्थ सेक्टर में हमारे जो डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर शुजा प्रेसिडेंट हैं सोसाइटी ऑफ पाकिस्तानी डॉक्टर्स, इन की तरफ से साल में दो फ्री कैंप्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, फ्री मेडिकल कैंप। उसमें तमाम पाकिस्तानी के अलावा दूसरे लोगों के लिए ओपन है लेकिन मेनली पाकिस्तान कम्युनिटी के लिए कि उसको फ्री मेडिसिन प्रोवाइड की जाती है, उसमें फ्री टेस्ट अगर कोई रिक्वायर्ड हो तो दिए जाते हैं। तो दैट इज़ आल्सो अ ग्रेट कंट्रीब्यूशन। हाफिज़ शब्बीर साहब ने भी इसी सिलसिले में एक यहाँ प्राइवेट हॉस्पिटल के साथ एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया जिसमें काफ़ी दिन लोगों के लिए फ्री मेडिकल टेस्ट का अरेंज किया। तो मैं समझता हूँ दैट इज़ आल्सो ग्रेट कंट्रीब्यूशन। तो सर ट्रेड प्रमोशन हो, इन्वेस्टमेंट प्रमोशन हो या पाकिस्तान का सॉफ्टवेयर में, जो इस सिलसिले में हमारी कम्युनिटी माशाल्लाह पूरी तरह हमारे साथ है, एम्बेसी के साथ है, तो वी आर क्वाइट हैप्पी कि एम्बेसी के साथ पूरी तरह अभी मिल के ये काम करती है। तो इस कलेक्टिव एफर्ट मैं हमेशा ये कहता हूँ कि हम यहाँ पे पाकिस्तान हैं और पाकिस्तान के साथ हमारी सबकी पहचान है। यहाँ कोई ग्रुप नहीं है, यहाँ कोई पॉलिटिक्स नहीं है, सारे के सारे जो हैं यहाँ पाकिस्तानी है और पाकिस्तान की कॉज के लिए हम यहाँ पे तैयार काम करने के लिए। तो आपका बहुत शुक्रिया सर, ये मेरी तकरीर से ज़्यादा आपकी तकरीर से ज़्यादा एक तो फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ साहब तशरीफ लाए और इंशाल्लाह आपके विजिट का पॉजिटिव मैं ये देखता हूँ कि आप वहाँ जाके लीडरशिप को भी अप्रीच करेंगे और इंशाल्लाह इसका कुछ भी ऑप्शन निकालेंगे जो भी हमारे बहुत शुक्रिया सर। तो भैया नमस्ते, एम्बेसडर साहब गुलाम दस्तगीर खान
गया, बहुत ही प्यारे दोस्त मुराद साहब, बाकी मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, इसलिए किसी का भी नाम लेता हूँ और बाकियों का जो है वो छोड़ देता हूँ, फिर आपके अदब के खिलाफ होता है। और मैं खासकर अदब के बारे में बात कर रहा हूँ। लॉ कॉलेज में मुझे हमारे प्रोफेसर ने खास तौर पर पढ़ाया था, जब भी कोई तकरीर शुरू करें तो उससे पहले कोई हंसी मजाक का चुटकुला जिसको कहते हैं वो ज़रूर जो है उसका हिस्सा बनाया करें, ताकि सारों की तवज्जो संजीदगी से भी आपकी तरफ हो जाए। आज का चुटकुला ये है कि मुझे सबसे पहले तो शुक्रिया अदा करना है पीर साहब का, मलिक इखलास साहब का, कि इनकी वजह से और खासकर अम्बेसडर साहब का, ये तीन हस्तियों की वजह से आप सबसे मुझे मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ। और फिर मुझे खैर जो है इस बात की हुई, सबसे बड़े जो मुझे हैरानी की बात ये हुई कि कुवैत के अंदर जो है तीन बर्ड साहिबान, तीन बर्ड साहिबान एक छत के नीचे, मेरा यह ख्याल है कि क़यामत की निशानी के साथ साथ इसमें आरानी साहब का एक बड़ा कमाल है कि उन्होंने ये जो खलीज पैदा करने पर करनी थी उसको जो है मेरा ख्याल है कि बड़ी मुताबिकत के साथ वो साथ लिया है। इंजीनियरिंग जनाब, बड़ी मुझे खुशी है क्योंकि मैंने 30 साल तक अपने मुल्क से बाहर एक सफीर की हैसियत से, जिस तरीके से आप सारे मेरे मुल्क के पाकिस्तान के सफीर हैं, ये वक्त गुजारा है और बड़ा सख्त वक्त गुजारा है। मैंने $2.5 के ऊपर माइक्रो स्वीप के काम से शुरू किया और एंटरप्रेन्योर बना, तो माशाल्लाह मैं तकाबत तो नहीं हूँ, लेकिन आपकी 70 साल जो पार्लियामेंट है उसमें सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा डिग्रियों के हिसाब से, काबिलियत के हिसाब से नहीं, खुदा के फजल से मैं हूँ। ये बताता चलूँ कि ये फंड जो है ये दो हिस्सों में तकसीम होगा और जाहिर है कि दोनों का हिसाब किताब जो है बाकायदा तौर पे एम्बेसडर साहब जो है यहाँ से करेंगे। एक डैम का फंड और उसके साथ साथ नंबर यूनिवर्सिटी। देखिए, जो कौमें तालीम के मरहले में पीछे रह जाती हैं उनका हश्र आज ये होता है जो आज पाकिस्तान फेस कर रहा है। 2001 के अंदर जब सबसे पहले आया अपने जेब से यूनिवर्सिटी की तामीर कराई, जिसका नाम हजारा यूनिवर्सिटी में नाजम खान यूनिवर्सिटी नहीं रहता, मानसरा के अंदर डिस्ट्रिक्ट नाजम होने के साथ साथ पहले हफ्ते के अंदर मैं अपने जेब से स्टेट की यूनिवर्सिटी, सूबे की यूनिवर्सिटी उसकी तामीर का काम शुरू किया। आज खुदा ताला का शुक्र है कि वहां पर 10,000 मेरे बच्चे और मेरी बच्चियां तालीम हासिल कर रहे हैं। जब भी मैं उस रास्ते से गुजरता हूं, वो सिल्क रोड पे है, तो मेरे आंखों में खुशी के आंसू आते हैं, परवरदिगार में तो उसका नहीं है। मैं समझता हूं इमरान खान ने मुल्क को बहुत कुछ जो दिया, हमें करदार दिया, हमें दयानतदारी दी, हमें सिंचाई दी और सबसे बढ़कर हमें बहादुरी दी। 31 अगस्त की रात को मैं उसको देखा और मैं कई मरतबा उसके सामने गया और मैंने कहा, जिस वक्त की जबरदस्त शेयरिंग हो रही थी लाइव हम पे, उस वक्त बुलेट आ रहे थे और मेरे दाएं और बाएं जो था, चूंकि मैंने एक एफसी वाले से एक शीट जो थी जो प्लास्टिक की थी और वो 12 बोर के छड़े जो है उसको रोकती थी वो ले ली थी, इसलिए मैं बच गया था, लेकिन मेरे दाएं और बाएं दोनों अफराद जो है उनको गोलियां लगी। और फिर मैंने अस्पताल को जो है भेजा, क्योंकि मैंने जगह को नहीं छोड़ा और मैंने इस बहादुर शख्स को कई मरतबा कहा कि लाइव इस वक्त जो है ये बुलेट आ रहे हैं, मेहरबानी करके जाए। उसने कहा नहीं, पाकिस्तान के लिए खून का आखिरी कतरा मैं समझता हूँ कि
कि मेरी अजमत हो, मेरे मुल्क पाकिस्तान की अजमत हो। आज अल्लाह का शुक्र है कि अक्रॉस द बोर्ड मुल्क पाकिस्तान ने इतने बड़े आदमी को जो शर्फ हासिल रखा है, जो शर्फ दिया है, इंशाल्लाह ताला नाकामी बहुत दूर दूर तक इंशाल्लाह ताला भागेगी और कामयाबी खुदा के फजल। इसलिए कि मैंने उसको देखा है, नईम अल खान साहब तो बहुत पहले से थे, लेकिन मैंने भी तकरीबन 10 साल 2 साल से तकरीबन उसको देखा है, और उससे पहले भी मेरा बड़ा करीबी दोस्त था, उसको जो है मिला करते थे कई फंक्शन, बिल्कुल आज जिस तरीके से आप ये करा रहे हैं, ह्यूस्टन के अंदर कई फंक्शन मैंने उनके जो है स्पॉन्सर किए। तो मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह पाकिस्तान की तरक्की और उसके मुस्तकबिल की आखिरी उम्मीद है। डैम के सिलसिले में बताता चलूँगा कि 30 की दिहाई के अंदर जब अमरीका में बहुत बड़ा डिप्रेशन था, उस वक़्त के प्रेसिडेंट के उम्मीदवार प्रेसिडेंट हूवर ने जिस तरीके से कपड़ा रोटी मकान और जिस तरीके से हमने कहा कि नया पाकिस्तान, तो इसी ताबीर से उसने कहा कि मैं अपने मुल्क के शेरियों को अमरीका के अंदर अगर मैं सदर मुंतखब हो गया तो मैं गोश्त का एक टुकड़ा, क्योंकि डिप्रेशन का बहुत ज़्यादा, और रोटी का एक टुकड़ा जो है प्लेट पर पेश करें। अब वो मुंतखब तो हो गया क्योंकि भूख थी, उसने ये सोचा कि क्या करूं, तो उसने देखिए सबसे पहले डैम का काम शुरू किया। वहां $1 जो था मजदूर की तनख्वाह 12 घंटे थी, $1 उससे क्या हुआ, इसको हम कहते हैं मईशत के अंदर, इकॉनमी के अंदर इकोनॉमिक स्टिमुलस, एक मुहर्रक पैदा हो गया मईशत के अंदर, उससे ग्रासरी स्टोर बनने शुरू हो गए, उससे जो है आपका सरिया, आपका सीमेंट, और उससे एक्टिविटी जो है शुरू हो गई। मैं समझता हूं कि इमरान खान ने 50 लाख घर का याजम जो लिया है, और इंशाल्लाह तआला कामयाबी से होगा, ये एक इकोनॉमिक स्टिमुलस पैदा करेगा। और नईमुल हक साहब को मैं अभी सुन रहा था, उन्होंने कहा कि इससे हमारी इंडस्ट्री जो है इंशाल्लाह तआला आगे बढ़ेगी। मैं समझता हूं कि आज जरूरत इस बात की है, मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, आपके और मेरे दीन के अंदर ये इतना बड़ा सदका है और कितना आसान मेरे रब ने आसानी के लिए पैदा कर दिया कि अगर तुम एक इंसान की जिंदगी बचाओगे, और उसका मतलब ये नहीं कि हमारे यहाँ पर बड़े डॉक्टर साहबान से हमारी मुलाकात हुई कि सिर्फ मेडिकल से कहा, एक इंसान की जिंदगी आप पानी से भी ताबीर कर सकते हैं और एक इंसान की जिंदगी आप तालीम से भी कर सकते हैं, इसलिए कि बगैर तालीम के इंसान मैं समझता हूं कि जानवर में उसको कोई फर्क नहीं। आप देखें दुनिया के ममालिक, मैं अभी चंद दिन पहले ओमान गया, देखने कि सुल्तान काबूस ने अपने मुल्क को ऑलमोस्ट 98% डेट्रेसिबल की तरफ जो कैसे ले किया, और उससे उस मुल्क के पैदा किए हुए उसके बाशिंदे जो हैं उसके सिटीजन कितना प्यार करते हैं। इसलिए आपके मुल्क के लिए पानी और इसकी जरूरत और तालीम और इसकी जरूरत, ये यक जान और दो कालम, मुझे पूरा यकीन है इंशाल्लाह ताला जिस तरीके से आपने हमेशा, और मैं कहता हूं मैंने हमेशा बढ़ चढ़ कर मुल्क के फलाही कामों के अंदर अपना हिस्सा डाला है, मुझे यकीन है कि आज आप दिल खोल कर अपने मुल्क के लिए, अपने एम्बेसडर पाकिस्तान के जरिए से अपने मुल्क के खजाने के अंदर अपना ये सदका, अपनी जान का, अपने बच्चों का सदका अपने मुल्क के लिए बेचकर अपना बुनियादी फर्ज अदा करेंगे। मेरा ख्याल है कि मैं नईम अल हक साहब को के लिए ये छोड़ता हूँ कि इनके वीज़ा
और आपका जो सबसे बड़ा तरीके मसला इस वक्त तकरीबन एक साल से पीआईए का है कि वो इस पर बात करेंगे। मुझे खुशी है कि मैंने जितनों से मिला हूँ रात को, जिस मोहब्बत से, जिस खलूस से, जिस प्यार से आपने हम दोनों का इस्तकबाल किया, मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि मेरा परवरदिगार इसके सदके आपको और आपके मुल्क को, मेरे मुल्क को खुशहाल और पाइंदा और ताबिंदा बनाए। आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पाइंदा बन। सबसे पहले पीर साहब, मैं आपका, मलिक साहब, मैं आपका बेहद मशहूर हूँ कि आपने मुझे यहाँ पर आने की दावत दी और जिस गर्म जोशी से इस्तकबाल किया, यकीनी तौर पर वो मेरे लिए बायस फख्र है। इसके साथ साथ आज जो पाकिस्तानी कम्युनिटी के इजलास से जो लंच पे मुलाकात रही, इससे पहले मुलाकात रही, और पाकिस्तानियों को जो कुवैत में मसाइल दरपेश हैं उन पर तफसीली गुफ्तगू हुई, एम्बेसडर साहब ने भी तफसीली अंदाज में उन पर रोशनी डाली। मुझे यकीन है कि मैं वापस जाकर कुछ ऐसे इकदाम के लिए कदम उठाऊंगा जिनसे आपके जो मौजूदा जो संगीन मसाइल हैं, जिनका ताल्लुक वीजा से है, जिनका ताल्लुक पीआईए की फ्लाइट से है, जिनका ताल्लुक मजमूई तौर पर पाकिस्तानी कम्युनिटी से है, पाकिस्तानी सफारतखाने की नई इमारत से है, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मैं इंशाअल्लाह फौरी तौर पर इस हवाले से जाकर वज़ीर आज़म को आगाह करूंगा और चंद वो फैसले जो हमें करने हैं वो हम इंशाअल्लाह जल्द ही करेंगे। इसमें अवलीन पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की फ्लाइट है। एम्बेसडर साहब ने मुझे तफसीली अंदाज में आगाह किया कि उनकी बातचीत जारी है एयर मार्शल अरशद मलिक साहब से, जिनको हमने पिछले महीने ही पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस की मैनेजिंग डायरेक्टर पर के फराइज सौंपे हैं। मेरा भी उनसे बाकायदगी से ताल्लुक रहता है और इंशाल्लाह मैं, क्योंकि खुद एक एयरलाइन चला चुका हूं, मुझे तजुर्बा है थोड़ा बहुत, मैं समझता हूं कि अगले महीने तक ये मेरा अपना टारगेट है कि अगले महीने इंशाल्लाह हम कुवैत की फ्लाइट शुरू करवा देंगे। पाकिस्तान इस वक्त एक बहुत ही संगीन दौर से गुजर रहा है। हमारे इक्तसादी मसाइल, हमारे समाजी और सियासी मसाइल इतने शदीद हैं कि 5 महीने के अरसे में तो हमें सिर्फ इस बात का मौका मिला है कि हम उनको समझ सकें और इस गले सड़े निज़ाम में, जिसने पाकिस्तान को तरक्की की राह पे आगे बढ़ने से रोक रखा है, हम इस निज़ाम को में कुछ ऐसी तब्दीलियां लाने की कोशिश करें कि पाकिस्तान जिन मसाइल का शिकार है उससे हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाए। हमारी जंग है गुर्बत के खिलाफ, हमारी जंग है जहालत के खिलाफ, हमारी जंग है नफरत के खिलाफ, हमारी जंग है जिल्लत और मुनाफ़त के खिलाफ। ये वो लानतें हैं जिन्होंने पाकिस्तानी कौम को तरक्की की राह पर आगे बढ़ने से रोक रखा है और हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं। मैं 22 साल से इमरान खान के साथ तहरीक इंसाफ के निशाना बशाना खड़ा हूं और हमने जब तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी थी उसी वक्त हमने ये फैसला कर लिया था कि ये निज़ाम जो है ये एक ऐसा निज़ाम है जिसमें जिंदगी के किसी भी शोबे में हमारे शहरियों को इंसाफ मैसर नहीं है और इसी वजह से इमरान खान साहब ने इस सियासी जमात का नाम रखा था तहरीक इंसाफ। और मुझे फख्र है कि आज पूरी कौम इमरान खान के साथ खड़ी है और तहरीक इंसाफ मुझे पूरे यकीन है कि पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी सियासी कुव्वत बन चुकी है और वो इसलिए बनी है कि वो सही मानों में पाकिस्तान के अवाम की उमंगों की तर्जमानी कर रही है। मेरे दोस्तों, इमरान खान को मैं 37 साल से जानता हूं
और यकीन मानिए कि उनके दिल में जो पाकिस्तानी अवाम के मसाइल के लिए, खासतौर पर गरीब अवाम के मसाइल के लिए जो उनके दिल में दर्द है, मैंने आज तक किसी और इंसान में नहीं देखा। और आज भी वो 14-16 घंटे रोजाना काम कर रहे हैं और वो इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि पिछले 30-40 साल से जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया गया, हम ही लोगों ने पहुंचाया, हम ही ने इसकी दौलत लूटी, हम ही ने इसको लूटा, हम ही ने इसकी दौलत को बाहर मुंतकिल किया। हमारी इस बात की पूरी कोशिश है कि हम इस मुल्क को उसकी लुटी हुई दौलत वापस दिलाएं। इस मुल्क को अल्लाह ताला ने जिन नेमतों से नवाजा है, हम चाहते हैं कि वो दौलत पाकिस्तान के तमाम अवाम में मुनसिफाना तौर पर तकसीम की जाए। और यही वो तसव्वुर है, मदीना की रियासत का तसव्वुर ही ये है कि तमाम इंसानों के हकूक बराबर हैं और रियासत के तमाम मसाइल पर, खासतौर पर माली मसाइल पर, तमाम अवाम का बराबर का उस हिस्सा है और बराबर का हक है। मेरे दोस्तों, आप लोग जो मुल्क से बाहर रहते हैं, पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी है। हम सब जानते हैं कि हर साल पाकिस्तान से बाहर रहने वाले जो हमारे पाकिस्तानी भाई हैं, वो हर साल तकरीबन 20 अरब डॉलर वापस अपने वतन भेजते हैं और यही वो रकम है जो पाकिस्तान के बजट की रीढ़ की हड्डी बन चुकी है। हमारा होम रिमिटेंसेस पर जो इंहसार है वो इतना ज्यादा है कि हम समझते हैं कि इसके बगैर मुल्क की मईशत एक कदम आगे नहीं बढ़ सकती। और चूंकि हमने तरक्की की राह की तमाम रुकावटें पिछले 20-30 साल में बंद ही कर दी थी उस निज़ाम की वजह से, बदनीयती की वजह से, बदनिज़ामी की वजह से, इसलिए मैं समझता हूं कि आपका रोल बहसियत उन पाकिस्तानियों के जिन्होंने पाकिस्तान की रियासत को, पाकिस्तान की मईशत को जो सहारा दे रखा है, आपका रोल बहुत अहम है। और इसीलिए आपके जो मुतालबात हैं वो हमारा बुनियादी फर्ज है कि हम आपके मुतालबात को तवज्जो दें, आपके मसाइल को हल करने की कोशिश करें ताकि आप एक और भरपूर अंदाज में ना सिर्फ यहाँ पर बल्कि पाकिस्तान में एक पाकिस्तानी शहरी का एक रोल अदा कर सकें। आज पाकिस्तान को जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, अभी जिक्र भी हुआ, पानी का मसला है, बिजली का मसला है, तालीम का मसला है, सेहत का मसला है। हमें जब हमने 18 अगस्त को हुकूमत संभाली तो खजाना खाली मिला, मगर हमें जो अंदाजा था उस अंदाजे से कहीं बढ़कर हमें पता चला कि पाकिस्तान की मईशत बहुत बुरी तरह एक बहरान का शिकार है। जहां हम समझते थे कि एक अरब का नुकसान है, वहां पे 10 अरब का नुकसान निकला। और इसी तरीके से मुल्क के हर इदारे में न सिर्फ नुकसान बल्कि उनके जो वाजिबात थे जो हमें अदा करने थे, हमारे पास पैसा नहीं था, बिल्स इतने बड़े बड़े बिल, अरबों रुपए के बिल हुकूमत के इदारों के, बिजली के, पानी के, अशिया के, वो हमें अदा करने थे। इसीलिए हमने आते ही कुछ इक्तसादी इकदाम ऐसे किए जैसे कम अज कम हुकूमत की आमदनी में आर्जी तौर पर इजाफा हो। मगर इंशाल्लाह परसों बुध के रोज हम एक नया बजट ला रहे हैं, उसमें कोई नया टैक्स नहीं लगा रहे, उसमें बिजनेसमैन की जिंदगी को हम आसान करेंगे, अवाम की जिंदगी को आसान करेंगे, क्योंकि हमें एहसास है कि हमने इस मुल्क के अवाम की जिंदगी में बेहतरी लानी है, गरीब अवाम की जिंदगी में बेहतरी लानी है। कि जो 50 लाख मकान हम बनाना चाह रहे हैं, हम चाहते हैं, खान साहब की ख्वाहिश है कि हर गरीब शख्स जो ज्यादा से ज्यादा 5,000 या 10,000 या 15,000 रुपये महीना अपने घर के किराए में देता है या दे सकता है, उसको मौका दिया जाए कि वो एक घर का मालिक बन जाए। इसी यही किस्से अदा करके 5,000, 10,000 या 15,000। और इस सिलसिले में इंशाल्लाह बहुत बड़ी एक स्कीम है, हमने अर्जी तौर पर इसका आगाज कर दिया है। और आप देखेंगे कि बज़ाहिर तो ये बहुत ही मुश्किल काम है, मगर 5 साल में इंशाल्लाह 50 लाख नए घर तामीर होंगे और जिनकी अक्सरियत गरीब आवाम के लिए होगी। अब भी हमें 5 लाख जो एप्लीकेशन मिली है नाजरा के कंप्यूटर पर, जो हमने वेबसाइट खोली है, 80% वो लोग हैं जो 5 से 15 हज़ार रुपये महीना किस्त अदा करना चाहते हैं। तो खान साहब की ख्वाहिश है कि गुर्बत
اس لعنت کا خاتمہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کر دیا جائے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ایک غریب ملک نہیں بنایا تھا, اللہ نے پاکستان کو بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے. اسی طریقے سے ہیلتھ کارڈ, یہ وہ ہے جو پاکستان کے عوام کے اکثریت کے لیے حکومت نے شائع کر دیا ہے, خاص طور پہ خیبر پختونخوا میں, اور اب ہم اس کا آغاز ملک کے دوسرے حصوں میں کرنے جا رہے ہیں. اس ہیلتھ کارڈ کے تحت پاکستان کے عام جو عوام ہیں ان کو پاکستان حکومت کے جو ہسپتال ہیں ان میں ایسی سہولتیں فراہم کی جائیں گی جو وہ اپنی تنخواہ سے پورے نہیں کر سکتے. اس میں انشاءاللہ عام ادویات کے علاوہ ہم ایکس رے اور بلڈ ٹیسٹ جو بہت ہی مہنگے ہوتے ہیں, ایک غریب آدمی ہسپتال جاتا ہے تو اس کے اگر ڈاکٹر سے کہتا ہے جی ایکس رے کروائیں, ایکس رے کے 800,000 روپے ہوتے ہیں, اس کے پاس 1,000 روپے نہیں ہوتے, وہ کہتا ہے جی آپ بلڈ ٹیسٹ کروائیں, بلڈ ٹیسٹ کے لیے 3,000 روپے نہیں ہوتے. انشاءاللہ ہماری ہیلتھ کارڈ اسکیم اس کمی کو پورا کرے گی, اور کیونکہ عمران خان کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ ہم اس ملک کو ایک فلاحی ریاست بنانا چاہتے ہیں, اس لیے انشاءاللہ اس فلاحی ریاست کا تصور یہ ہے کہ ہم اس ملک میں تعلیم کو مفت کر دیں پہلی جماعت سے 16 جماعت تک, اس ملک میں تمام طبی سہولتیں حکومت کے ہسپتالوں میں مفت کر دیں, عوام کو جب اپنے ملک سے جب اس ملک کی دولت سے فائدہ نہیں پہنچے گا تو یہ ریاست بے معنی ہو جاتی ہے. عمران خان صاحب برسوں قطر تشریف لا رہے ہیں 2 دن کے لیے, ہمارے اقتصادی معاملات اتنے گمبھیر تھے, اتنی مشکلات تھیں, جو آپ نے دیکھا کہ سعودی عرب نے, متحدہ عرب امارات نے اور چین نے ہماری زبردست مدد کی, ہماری توقع سے زیادہ مدد کی, اور اب قطر بھی انہوں نے پیغامات بھجوائے ہیں اور انشاءاللہ وہ بھی بہت بڑے پیمانے پر ہماری مدد کر رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ نے آتے ہی 5 مہینے میں اتنا قرضے لے لیے, وہ قرضے ہم نے اس لیے لیے کہ ہمیں قرضے ادا کرنے تھے, ہم نے $12 ارب 5 مہینے میں ہم نے ادا کرنے تھے, اگر وہ ہم 12 ارب ڈالر کے قرضے ادا نہیں کرتے تو ہمیں ڈیفالٹر پر قرار دے دیے جاتے اور پوری دنیا کے جو مالی ادارے ہیں وہ ہمیں پیسہ دینے سے انکار کر دیتے. میں ایک بینکر کی حیثیت سے کہہ رہا ہوں, میں 40 سال بینکنگ کی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ تلخ زوالات ہمیں اٹھانے پڑے, مگر ہمارے دوست چین اور ہمارے دوست سعودی عرب, تبھی سعودی عرب کے ڈیلیگیشن آیا تھا, گوادر گئے تھے, 5 ارب ڈالر کی ریفائنری لگا رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ وہ اور بھی بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کر رہے ہیں. اسی طریقے سے یو اے ای, ان کی ایئر لائن تڑپ رہی ہیں کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن, اتحاد بھی اور امارات بھی, کہ ان کے ساتھ کسی قسم کا تعاون ہو جائے. انہوں نے اسلام آباد ایئرپورٹ کے لیے درخواست بھی کی ہے کہ جو سب سے بڑا جہاز ہے 380 جو کراچی اور لاہور میں لینڈ نہیں کر سکتا, اس کے لیے اسلام آباد ایئرپورٹ جہاں پر وہ لینڈ کر سکتا ہے ان کو 4 سے 8 فلائٹس ہر ہفتے کی اجازت دی جائے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک نیا دور شروع ہو رہا ہے اس ملک میں, کروڑوں درخت پورے ملک میں لگائے جا رہے ہیں, اربوں ہمارا پتا ہے, ہمارا اربوں کا ٹارگیٹ ہے. نئی ٹورسٹ سائٹس, 20 نئے ٹورسٹ سینٹر جو عمران خان صاحب نے خود انتخابات سے پہلے ایک نشاندہی کی تھی, خیبر پختونخوا میں اور پنجاب میں ہم 20 نئے ٹورسٹ ریزورٹس بنائے جائیں گے, تاکہ مری صرف مری نسیہ گلی میں جہاں پر 2-2-3-3 لاکھ گاڑیاں جام کر دیتی ہیں جب چھٹیاں ہوتی ہیں, تو اس کے علاوہ بھی اور ایسے جگہ ہونی چاہیے جہاں پر پاکستان کی عوام جا کر وہاں کے موسم سے, وہاں کی خوبصورتی سے فائدہ اٹھا سکے. میرے دوستو, میں آپ سے درخواست کروں گا کہ آپ لوگ بھی جو بھی ماشاءاللہ آپ کی یہاں پہ کمائی ہے, تو جہاں بھی جو بھی, اور مجھے پتہ ہے آپ گھر بھی پیسے بھیجتے ہیں, اس کو پاکستان میں ضرور سرمایہ کاری کی طرف اس کا رخ موڑیں. پاکستان کو سرمایہ کاری کی ضرورت ہے, پاکستان کی روزانہ 15,000 آبادی بڑھ جاتی ہے, روزانہ 15,000 نئے بچے پیدا ہوتے ہیں اور آبادی میں اضافہ ہو جاتا ہے, اس کے لیے ہمیں بڑی تیاریاں کرنی ہیں, اس کے لیے ہمیں نئے کالج, نئے ہسپتال, نئے گھر, یہ سب چیزیں بنانی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ایک جو عظیم انٹرنیشنل کمیونٹی ہے, جو نہ صرف مڈل ایسٹ میں بلکہ امریکہ اور انگلستان اور ملک اور دنیا کے دوسرے حصوں میں موجود ہے, اس کا رول اور زیادہ اہم ہو جاتا ہے. ہمارے بڑے بڑے ڈاکٹرز, انجینئر, اکاؤنٹنٹس, آئی ٹی اسپیشلسٹ وغیرہ ہیں, بڑی تعداد میں آج کل پاکستان آ رہا ہے, روزانہ ہمارے پاس لوگ آتے ہیں کہ ہم نے یہاں پہ کچھ کام کرنا ہے, ہم نے یہاں پر کچھ انویسٹمنٹ کرنی ہے, اور وہ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی رہنمائی میں
पाकिस्तान तरक्की की एक नई राह पे गामजन है, वो समझते हैं कि इमरान खान की हुकूमत में किसी किस्म की करप्शन नहीं होगी, वो समझते हैं कि ये शख्स वाकई पाकिस्तान का हमदर्द है और इन्हीं की रहनुमाई में पाकिस्तान एक जबरदस्त तरक्की करेगा। मैं आखिर में आप सबका बेहद मशहूर हूँ कि आपने मेरी बातों को सुना और मुझे उम्मीद है कि आप लोग अपना वही किरदार जो अभी तक अदा करते आ रहे हैं वो और तंदही से अदा करेंगे। और मैं एक दफा फिर वादा करता हूँ कि आपके वो मसाइल जिनकी तरफ अभी निशानदेही हुई है मैं फौरन जाते ही उनके हवाले से इकदाम करूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया।